दोस्तों नमस्कार, ज़िंदगी और जायके में आज आपका स्वागत है। आज हम पुरानी खांसी, जुकाम और बलगम से छुटकारा पाने के लिए आज हम घरेलू नुस्खा बनाने जा रहे हैं। ये पुरानी से पुरानी खांसी सब ठीक कर देती है। ये देखिए जो है, ये खजूर है, इसका बिया हम निकाल लिए हैं। ये थोड़ा सा गुड़ है, तोड़ लिए। ये थोड़ा हल्दी है, ये अदरक है, इसको छील लिए हैं, छील के धो लिए हैं। ये जो है सेंधा नमक, ये काला नमक है, ये जीरा, ये थोड़ी सा लौंग है, और ये जवाइन है, काली मिर्च है, ये थोड़ा सा दालचीनी है, एक आधा सा टुकड़ा जायफल है, ये पीपर है, 2 पीपर है छोटा सा, और ये छौंकने के लिए देसी घी है। मसाला को पीसेंगे तो ये जो है पहले ये सेंधा नमक और काला नमक तोड़ेंगे। इसको मिक्सर में डालेंगे, इसको भी तोड़ देंगे, पीपल को तोड़ देंगे, इसको भी थोड़ा सब कुछ में डाल दें। ये जो है सारा मसाला इसमें डाल दें, उसको पीस लेते हैं। मसाला पीस लिए हैं, ये थोड़ा दरदरा हुआ है, थोड़ा दरदरा, इसको पहले छान लेते हैं, जो भी मोटा रहेगा निकल जाएगा। इतना मोटा निकला है, इसको हटा देंगे। ये मसाला इतना हुआ है, इसको हम हटा देंगे। इसमें हम अदरक डालेंगे, इसी में पीसेंगे अदरक, छोटा छोटा टुकड़ा करके। तो ढक कर अब हम पीस लेते हैं। देखिए अदरक को भी पीस लिए, ये थोड़ा सा दरदरा हुआ है, लेकिन पकेगा तो सही हो जाएगा। अब इसको हम निकाल लेंगे इस बर्तन में। इसी में ये जो खजूर है उसको पीस लेंगे, इसको पीस लेते हैं। देखिए खजूर भी पीस लिए हैं, ये थोड़ा सा दरदरा हुआ है ये। अब इसको निकाल लेते हैं। ये निकाल लेंगे। इसमें हम 1 चम्मच देसी घी डालेंगे, 1 चम्मच ये देसी घी। इसमें ये अदरक डाल देंगे, गैस को करेंगे कम। इसको थोड़ा सा भून लेंगे, इसका नमी खत्म हो जाए। इसको धीमे आंच पर इसी तरह थोड़ा सा जब करके सेक लेंगे, इसके भून लेते हैं। थोड़ा भी में नमी रहेगा, फंगस लग जाएगा, खराब हो जाता है। अगर इसको थोड़ा सा पका देंगे तो 4 महीना थोड़ा सा इसको खाने के बाद चूस सकते हैं। या कभी खांसी हो ले लीजिए, मुंह में थोड़ा सा खजूर डाल देंगे। ये गुड़ है उसको भी डाल देंगे, गुड़ से पकेगा। इसको ढक देंगे, अब थोड़ा धीरे धीरे गुड़ गल जाएगा। देखिए
गल गया सारा गुड़। अब इसमें जो है जो सारा मसाला पीसे थे सब डाल देंगे। ये हल्दी है उसको भी डाल देंगे। ये पुरानी खांसी के हैं। सबको मिला देंगे इसमें। डाल देना थोड़ा सा। देखिए मेरा ये नुस्खा बन के तैयार हो रहा है। इसमें थोड़ा सा और अभी कढ़ाई से छोड़ दिया, इसका मतलब अब हो गया है। इसको अब हम गैस बंद करके ठंडा हो जाएगा तो इसको हम छोटा छोटा गोले बना के शीशे में रखेंगे। अभी तो इसको ठंडा अपना हो गया, अब गैस को बंद कर देंगे। घरेलू नुस्खा बन के तैयार है और ठंडा हो गया है। इसका हम छोटा छोटा गोली बनाएंगे। अब इसमें से थोड़ा सा निकालेंगे, थोड़ा सा हल्का सा हाथ पे सरसों का तेल लगा लेंगे। इसमें से ये निकालेंगे, इतना इसका पतला पतला करेंगे हाथ से। पहले हम सबको इसी में काट लेंगे। इसको हम इसी में ये डालते जाएंगे। ये सारी गोली बनाकर इसको चीनी में हम लपेट दिए हैं। अब इसको हम निकाल लेते हैं। इस तरह जो लगा दें चीनी तो इसमें जो है चिपकेगा नहीं एक दूसरे में। इसको किसी भी डिब्बे में आप रख कर देंगे तो चिपकेगा नहीं। इस चीनी को हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके निकाल लेंगे। देखिए कितना ज़्यादा बन के हमारा ये तैयार हो गया है। आप लोग भी मेरी विधि से बनाइए और मेरी वीडियो को आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।